बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर किड्स, वेलकम टू उम्मुल-मदारिस मॉडल स्कूल ऑनलाइन इंग्लिश क्लास। आई एम इरसा, योर इंग्लिश टीचर। हाउ आर यू ऑल? होप सो you all are fine and good condition of Iman. Today is Friday 21st May 2021. आज हम यूनिट नंबर 11 हमना लव्स नेचर की रीडिंग करेंगे, फर्स्ट 2 पैराग्राफ्स की। सो ऑल ऑफ यू ओपन योर बुक, पेज नंबर 68 पे हमारा लेसन है हमनाज लव नेचर। हैव अ लुक हियर, दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ पेज नंबर 68। हमना लव्स नेचर। सो ऑल ऑफ यू यहाँ पे सबसे पहले आज की डे मेंशन करें और डेट मेंशन करें। डे है फ्राइडे एंड डेट है 21 मई 2021। यूनिट का नेम है हमना लव्स नेचर। नेचर क्या है बेटा? डू यू नो अबाउट नेचर? ओके, एवरीथिंग अराउंड अस दैट हैज़ फिजिकल एग्जिस्टेंस इज कॉल्ड नेचर। हमारे इर्द गिर्द जितनी भी खूबसूरत चीज़ें हैं जो कि फिजिकल एग्जिस्टेंस रखती हैं वो हमारी नेचर है। फॉर इंस्टेंस फ्लावर हैं, स्काई है, वैलीज़ हैं, रिवर है, लेक्स हैं, मून है, ट्रीज़ हैं, बर्ड्स हैं। दिस ऑल आर द फिनोमिना ऑफ नेचर। ये सारे जो हैं ये नेचर से बिलोंग रखते हैं, ये नेचर का फिनोमिना है। हमना लव्स नेचर। हमना जो है वो नेचर से मोहब्बत करती है, प्यार करती है। आज हम उसके बारे में डिस्कस करते हैं कि किस तरह मोहब्बत कर सकती है। क्या आपने कभी नेचर की किसी चीज़ को पसंद किया? आपको नेचर की कौन सी चीज़ ज़्यादा पसंद आती है? आप किस चीज़ को पसंद करके उससे मोहब्बत करना चाहते हो, या आपको कौन सी चीज़ जो है ज़्यादा अट्रैक्ट करती है जिसकी वजह से आप उससे मोहब्बत कर सकते हो? जैसे फ्लावर्स हैं, बर्ड्स हैं, बर्ड्स की फ्लावर्स खूबसूरत होते हैं, उनको देख के उनकी फ्रेगरेंस से भी आप उससे अट्रैक्ट होते हो। इन द सेम वे बर्ड्स जो हैं जब वो सिंग करते हैं तो उससे भी आप अट्रैक्ट होते हो। तो समटाइम्स आप जो है उससे फ्लावर, वो हवा चल रही होती है ठंडी ठंडी कूल ब्रीज, जब आपके उस पर चिक्स पे टच करती है तो वो भी आपको अच्छी लगती हैं। तो दिस ऑल आर द फिनोमिना ऑफ नेचर। हमना की इंग्लिश उर्दू हमना ही आएगी। लव्स मोहब्बत करती है, नेचर कुदरत से। हमना कुदरत से मोहब्बत करती है। ये हमारा आज का टॉपिक है। हमना जो है ये हमारा नाउन है, नेम है, तो ये होगा हमारा प्रॉपर नाउन। लव्स जो है इसमें एक्शन शो हो रहा है, तो एन एक्शन वर्ड इज कॉल्ड वर्ब। तो ये हमारा क्या होगा? वर्ब। नेचर जो है ये इसको हम देख नहीं सकते लेकिन हम इसको फील कर सकते हैं, तो ये होगा हमारा एब्स्ट्रैक्ट नाउन। तो राइट इट इन द पेयर्स ऑफ दीज वर्ड्स। देन है हमारे पास सम क्वेश्चंस। हैव यू एवर गॉन फॉर अ पिकनिक? इफ यस, टेल द क्लास अबाउट द प्लेस। आप कभी पिकनिक पे गए हो? अगर गए हो तो हमें बताओ। व्हाट आर द स्टार्स एंड मून? मून और स्टार्स क्या हैं? फर्स्ट क्वेश्चन है हैव यू एवर गॉन फॉर अ पिकनिक? क्या आप कभी पिकनिक के लिए गए हो? इफ़ यस, अगर हाँ, टेल द क्लास अबाउट द प्लेस, तो हमें क्लास के बारे में बताएं या बच्चों को क्लास के बारे में बताएं। द आंसर इज़ येस एंड द प्लेस इज़ जिना पार्क। हम जिना पार्क गए थे, कहाँ पिकनिक के लिए। याद है हमारा एक ट्रिप गया था 2 क्लास में, आप लोग सब गए थे। फिर हम वहाँ पे जिना पार्क के अलावा एक दो जगह और भी गए थे, लाइब्रेरी भी गए थे। देन है हमारे पास व्हाट आर द स्टार्स एंड द मून? मून और स्टार्स क्या हैं? अ स्टार इज़ एन एक्सप्लोडिंग बॉल ऑफ बर्निंग गैस। बर्निंग गैस की बॉल को स्टार्स कहते हैं। द मून इज़ अ लार्ज नेचुरल ऑब्जेक्ट दैट ऑर्बिट्स अराउंड द अर्थ। मून जो है एक बहुत बड़ा जो है ऑब्जेक्ट है, नेचुरल ऑब्जेक्ट है, जो कि अर्थ के इर्द गिर्द चक्कर लगाता है, ये अर्थ के इर्द गिर्द घूमता है। यू कैन मेक योर ओन आंसर्स। आप अपने आंसर्स खुद से भी यहाँ पे राइट कर सकते हैं। नाउ हैव अ लुक ऑन द पेज नंबर 67। हमना लव्स नेचर। बेटा आपको इस पिक्चर में क्या कुछ नज़र आ रहा है? इट इज़ अ ब्यूटीफुल पिक्चर ऑफ अ लेक। ये एक ब्यूटीफुल पिक्चर है लेक की। समंदर का पानी जो है वो बहुत ठंडा ठंडा मीठा मीठा है। कलर जो है वो बहुत शफाफ है। इसी तरह पीछे जो है वो वाइट जो है वो माउंटेन्स नज़र आ रही हैं, कुछ जो है वो कवर्ड हैं उसके साथ
स्नो के साथ, कुछ जो हैं वो बगैर स्नो के हैं। इसी तरह जो है यहाँ पे खूबसूरत सी बटरफ्लाइज हैं जो कि फ्लावर के ऊपर बैठी हुई हैं। ठंडी ठंडी हवा चल रही है और ये आप इमेजिन करें कि आप जो है किसी गार्डन में आए हैं और वहाँ पे एक दरिया नदी बह रही है और वहाँ पे आप इसको फील कर रहे हैं। नाउ लेट्स स्टार्ट आवर रीडिंग। जब तक मैं इंग्लिश में रीडिंग कर रही हूँ, पुट योर फिंगर अंडर द वर्ड। आप सब अपने फिंगर जो है वर्ड के नीचे रखें। हमना इज़ 8 years old. She is the youngest of all her siblings and is favorite to her grandfather. He enjoys Hamna's company and always keeps her around. He takes her on his daily walks. Hamna enjoys these walks because she loves to go to the park and play with her friends. In the park, grandfather likes to walk and read newspaper while Hamna plays with her friends. They play in a corner, a garden, where there are pretty roses, tulips, and butterflies. Hamna also likes playing there with the swings in the park and watches the birds flying around the branches of the trees. There is also a bush with small white flowers in that corner of the park. Hamna collects some of the fallen flowers for her mother. अब हम इसकी उर्दू में रीडिंग करेंगे, सैंडविचिंग करेंगे। तो सारे बच्चे अपने हाथ में एक पेंसिल पकड़ लें फॉर सैंडविचिंग। हमना इज़ 8 years old. हमना जो है 8 साल की है। 8 years old 8 साल की। हमना 8 साल की है। शी इज़ द यंगेस्ट, सबसे कम उम्र, सबसे छोटी, ऑफ ऑल हर सिबलिंग्स, बहन भाइयों में। वो अपने बहन भाइयों की में से सबसे छोटी है। एंड इज़ फेवरेट, और पसंदीदा है, टू हर ग्रैंडफादर, अपने दादा अब्बू की। हमना अपने बहन भाइयों में सबसे छोटी और अपने दादा अब्बू की पसंदीदा बच्ची है। ही इंजॉयज़, वो लुत्फ़अंदोज़ होती है, वो लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। हमनास कंपनी, हमना की कंपनी से। हमना के दादा अबू उसकी कंपनी से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। एंड ऑलवेज़ कीप्स हर, और ऑलवेज़ हमेशा, कीप्स हर रखते हैं उसे, अराउंड आसपास। हमना के दादा अबू उसकी कंपनी से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं और उसे हमेशा अपने आसपास रखते हैं। ही टेक्स हर ऑन हिज डेली वॉक। टेक्स हर ले जाते हैं उसे, ऑन डेली वॉक रोज़ाना की सैर पे। वो उसे रोज़ाना की सैर पर अपने साथ ले जाते हैं। हमना इंजॉय दीज वॉक, नई सैर से लुत्फ़अंदोज़ होती है। बिकॉज, क्योंकि, शी लव्स टू गो टू द पार्क, वो पार्क जाना पसंद करती है। एंड प्ले विद हर फ्रेंड्स, और अपने दोस्तों के साथ खेलना। हमना जो है अपने दोस्तों के साथ खेलना और पार्क जाना पसंद करती है, इसलिए वो इस सैर से लुत्फ़अंदोज़ होती है। इन द पार्क, बाग में। ग्रैंडफादर लाइक्स, दादा अब्बू लाइक्स पसंद करते हैं, टू वॉक सैर करना, एंड रीड न्यूज़पेपर और अखबार पढ़ना। पार्क में दादा अब्बू अखबार पढ़ना और सैर करना पसंद करते हैं। वाइल, जबकि, हमना प्लेस विद हर फ्रेंड्स, हमना अपने दोस्तों के साथ खेलती है। पार्क में दादा अब्बू सैर करना और अखबार पढ़ना पसंद करते हैं, जबकि हमना अपने दोस्तों के साथ खेलती है। दे प्ले इन आ कॉर्नर ऑफ गार्डन, कॉर्नर कोने में, वो बाग के एक कोने में खेलते हैं। वेयर देयर आर प्रिटी, वहाँ पर जहाँ पर खूबसूरत गुलाब, ट्यूलिप्स, ट्यूलिप्स फूल का नेम है, एंड बटरफ्लाइज, और तितलियाँ होती हैं। हमना बाग के उस कोने में खेलना पसंद करती है जहाँ पर खूबसूरत तितलियाँ, ट्यूलिप्स और खूबसूरत गुलाब मौजूद होते हैं।
हमना आल्सो लाइक्स प्लेइंग विद स्विंग्स। स्विंग्स झूलों से, हमना झूलों से भी खेलना पसंद करती है। इन द पार्क, पार्क में, हमना पार्क में झूलों से भी खेलना पसंद करती है। एंड वॉचिज द बर्ड्स, और वॉचिज देखती है द बर्ड्स, परिंदों को, फ्लाइंग अराउंड इर्द गिर्द उड़ते हुए, और चारों तरफ परिंदों को उड़ते हुए देखती है। द बुशेज ब्रांचेस ऑफ द ट्रीज, दरख्त की शाखों पर, हमना जो है झूलों के साथ भी खेलना पसंद करती है और दरख्तों की शाखों पर चारों तरफ उड़ते हुए परिंदों को भी देखना पसंद करती है। देयर इज़ आल्सो अ बुश विथ स्मॉल वाइट फ्लावर्स, वहाँ पर एक झाड़ी भी है जिसमें सफ़ेद रंग के फूल मौजूद होते हैं। इन दैट कॉर्नर ऑफ द पार्क, इस पार्क के कोने में एक झाड़ी मौजूद होती है जिसमें छोटे छोटे सफ़ेद रंग के फूल मौजूद होते हैं। हमना कुलेक्ट इकट्ठे करती है, जमा करती है। सम ऑफ द फॉलन फ्लावर्स, गिरे हुए फूल जो ज़मीन पे गिर जाते हैं उन फूलों को इकट्ठे करती है। फॉर हर मदर, अपनी अम्मी के लिए, हमना वहाँ से कुछ फूल इकट्ठे करती है, गिरे हुए फूल इकट्ठे करती है अपनी अम्मी के लिए। यहाँ पे जो है हमारे 2 पैराग्राफ्स की रीडिंग कंप्लीट हो गई है। नाउ इट इज़ अ पेज ऑफ योर मे असेसमेंट, पेज नंबर 10। सो ऑल ऑफ यू ओपन दिस। यहाँ पे जो है आज की डे और डेट मेंशन करें और फर्स्ट 3 जो है MCQs इनको सोल्व करना है फ्रॉम द फर्स्ट 2 पैराग्राफ्स ऑफ द रीडिंग। ये कहाँ से हैं? ये आपकी फर्स्ट 2 पैराग्राफ से हैं। इनको आपने रीडिंग करने के बाद इसको सोल्व करना है। नाउ इट्स होमवर्क टाइम। Dear students, do this work on your May assessment. Write meaning with lead pencil. Solve May assessment, page number 10. First 3 MCQs. Make picture and send them on G Suite. Thank you so much. Remember me in your prayers. Allah Hafiz.